असल वरम्हि वरक आज हम मौजूद हैं सैलानी की एक और ब्रांच और यहाँ पर बचत बाज़ार लगा हुआ है बचत बाज़ार के रेट बड़े ज़बरदस्त हैं लोगों ने जगह जगह बचत बाज़ार के नाम पे लूट मारी शुरू की हुई है और बहुत सारी चीज़ें रिटेल पर हैं मगर यहाँ पर आटा साढ़े ग्यारह सौ रुपये की दस किलो की बोरी है फाइन आटा है इसी तरीके से तेल भाई यहाँ पर तीन सौ निन्यानवे रुपये तीन सौ निन्यानवे रुपये का मिल रहा है और सोचें तीन सौ निन्यानवे रुपये को जो पाँच सौ साढ़े पाँच सौ रुपये की चीज़ है वो तीन सौ निन्यानवे रुपये में मिल रही है तो मेरे भाइयों यहाँ पर आप जो समझते हैं जो हक़दार हैं उनको यहाँ भेजें या आप अगर हकदार हैं सफ़ेद पोषें यहाँ पर आएँ पर्दे का खसूस इंतज़ाम है किसी को यहाँ हाई नहीं किया जाता यहाँ पर किसी की वीडियो नहीं बनाई जाती किसी की तस्वीरें नहीं खिंचवाई जाती सैलानी पाकिस्तान का वाद इदारा है जिसने प्रॉपर तरीके से चैनल थ्रू काम किया घर घर जाकर लोगों की मदद की और ये काम जो हो रहा है ये काम भी कराम की निगरानी में हो रहा है ये अपनी तरफ से कोई काम किसी बंदे ने शुरू नहीं किया ये कोई भी अदारा काम इस तरह नहीं करता जो सैलानी का तरीकेकार है सैलानी का कोई भी शोबा हो जितने भी शोबे हैं वो उमय कराम की निगरानी में किए जाते हैं जब ये चीज पास हो जाती है तो फिर ये काम किए जाते हैं आए हमारे साथ अंदर चलते हैं आपको लेके हम के तरीकेकार क्या है टोकन यहाँ किस तरीके से मिलेगा यहाँ पर आप राशन किस तरीके से ले सकते हैं सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट ये वो इदारा है जो रोज़ाना अल्हमद चार लाख अफराद को पका हुआ खाना की सूरत में लोगों को फायदा पहुँचा रहा है इसी तरीके से हमारे यहाँ अलमदुल्लह हर महीने 600 बच्चों की शादियों में हम मदद कर रहे हैं और इस वक्त कराची की छियानवे लोकेशन के ऊपर हमारी सैरी है और तकरीबन एक लोकेशन के ऊपर सैलानी वेलफेयर गिरफ्तार करा रहे हैं और कई हज़ार राशन हमारा जो है न वो रमज़ानों में बढ़ता है अब एक तो होता है कि गरीब आवाम को राशन पहुँच जाना राशन मिल जाना फ्री में एक वो होता है जो सफ़ेद पोश लोग होते हैं जो चाहते हैं कि हम मदद नहीं लें बल्कि हम कुछ पैसे दे के कम कीमत में चीज़ों को ले लें तो सैलानी वेलफ़ेयर ट्रस्ट ने इस वक्त इस रमज़ान ये फैसला किया कि हम पूरे कराची के अंदर मुख्तलि बचत बाज़ार लगाएंगे जिसमें से पहला बचत बाज़ार आप देख रहे हैं इसके अंदर ही जो हमने बचत बाज़ार लगाया है जो आटा मार्केट के अंदर इस वक्त ग्यारह चौदह सौ पचास रुपये का है वो हमारे पास ग्यारह सौ पचास रुपये का है जो आयल छः सौ रुपये का है साढ़े पाँच सौ रुपये का है वारे पास इस वक्त तीन सौ निन्यानवे रुपये में मौजूद है जो कुइज़ की बोतल ढाई सौ रुपये की है वो हमारे पास डेढ़ सौ रुपये की है इस वक्त आप मार्केट में जाएँ तो तरबूज़ आपको सौ रुपये किलो मिल रहा है तरबूज़ हमारे यहाँ पचास रुपये किलो है तो बताने का मकसद ये है कि ये जितने भी चीज़ें हैं ये वो चीज़ें हैं जो हमें ज़रूरत की चीज़ें जिनको हम बोलते हैं हमने ज़्यादा आइटम नहीं रखे ज़रूरत की चीज़ रखी है अच्छा इसका तरीक़ेकारी आप एन आई सी लेकर आएँ एक एनआईसी के ऊपर आपको दस किलो आटा मिल जाएगा दो किलो ऑयल मिल जाएगा एक को इसकी बोतल मिल जाएगी तरबूज आप जितना चाहें ख़रीद सकते हैं जितनी अल्लाह ने आपको हाथों में ताकत दी है अब इससे फ़ायदा ये है कि एक, एक, एक एन के ऊपर ये चीज़ें मिल सकती हैं अब घर के अंदर दो अपराध हैं तो वो दो एन के ऊपर ला के दो किलो आटा ले सकते हैं दस बीस किलो आटा चार किलो आयल ले सकते हैं तो बताने का मकसद ये है कि हमने काम वो किया कि चीज़ें मार्केट में बिकी भी नहीं तो ज़रूरत की चीज़ें वो घरों में चले हैं आपको पता है माहौल इस पर कैसा चल रहा है और ये हम कराची के तमाम डिस्ट्रिक्ट में लगाने जा रहे हैं अलहद टोकन वाली जगह जहां पर आपके टोकन लिए जाएंगे और राशन आपको दे दिया जाएगा ये टोकन अभी मेरे सामने मौजूद है ये येलो कलर का टोकन है और दूसरा ऑरेंज कलर का टोकन है एक टोकन आटे का है एक टोकन ऑयल का है तो आए बात करते हैं मजीद हमारे भाई साहब से नाम भी पूछेंगे और काम भी पूछेंगे कि यहाँ पे क्या अल्लाह की रजा के लिए सर अंजाम काम दे रहे हैं भाई यहाँ पे क्या ड्यूटी आपकी यहाँ पे मैं इस चीज़ को लीड कर रहा हूँ ये जितना भी प्रोग्राम चल रहा है राशन डिस्ट्रीब्यूशन का जो लोग आ रहे हैं वहाँ से पर्ची बनवा रहे हैं यहाँ पे आके ले रहे हैं इसको मैं देख रहा हूँ यार ये वाला काम करके दिल बाग बाग नहीं हो जाता अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सैलानी का हर काम ऐसा ही है हमारे हजरत साहब हमें यही सीख देते हैं कि ये काम जो है हमें जन्नत ये जन्नत के दरवाजे हैं हम अल्लाह की अल्लाह की मखलूक के लिए काम कर रहे हैं और हमारे काम अल्लाह कर रहे हैं अच्छा कोई अगर बिजनेसमैन मैन तबका कोई बंदा तबके से मुरा तबका तो बहुत बड़ा है बिजनेस मैन कोई बंदा अगर अपना काम में से अपनी मसरूफियात में से कोई एक घंटा सैलानी को देना चाहे तो कोई तरीक़ेक ऐसा है कि वो एक घंटा आके अल्लाह की रिजा के लिए वो काम करना चाहे तो वो कर सकता है कोई ये तरीका है बिल्कुल अलहमदल ऐसा हमारे पास बहुत सारे वॉल्टियर्स हैं जो हमारे हेड ऑफिस में जो है मतलब रब्ता करते हैं और उसके बाद उनको मुख्तलिफ काम दे दिए है जाते हैं बहुत सारे वॉल्टियर्स हैं ऐसे हमारे पास मैसेज दें फिर ऐसे बंदों को जिनके पास टाइम हो और वो साथ देना चाहें सैलानी बिल्कुल बहुत सारे वॉल्टियर्स अभी सैलानी के साथ काम भी कर रहे हैं और आप लोगों से भी गुजारिश है कि सैलानी का जितना साथ दे सकते हैं चाहे वो मौली तौर पे साथ दे सकते हैं चाहे वो रज़ाकाराना तौर पे साथ दे सकते हैं तो सैलानी का साथ दीजिए सैलानी इस वक्त दुखी अक्का की उम्मत की जो है खिदमत कर रहा है हम सब भी यही काम कर रहे हैं आप लोग भी यही काम करिए जजा कर, कर अच्छा नाम क्या है आपका मोहम्मद जुहेब नाम है और आपकी जिम्मेदारी क्या है मैं सी डिपार्टमेंट का इंचार्ज हूँ माशाल्लाह सीसीटीवी डिपार्टमेंट एक अहम शोबा है जिसमें सब चीज़ों को मॉनिटर किया जाता है और ये 24 घंटे नहीं किसको कहा जाता है 25 घंटे ऑन ड्यूटी रहने वाला अदारा है तो सैलानी का बस साथ दीजिए यार सैलानी के लिए दुआ कीजिए रिव्यूबर्स अभी हम मौजूद हैं तरबूज़ वाले एरिए में तो यहाँ पचास रुपये किलो तरबूज मिल रहा है तो आए भाई से बात करते हैं असल वाले भाई तरबूज का क्या तरीके रहा है इसका भी कोई टोकन है या कैश पे काम हो रहा है कैश पे काम हो रहा है बंदा आए अपनी मर्जी से जो सा दाना बोले वो ले वजन करे जितना माल बनता है हिसाब से पैसे दे सही पचास रुपए किलो बनता कोई भी इसमें तो एन आई सी की भी जरूरत नहीं हर किसी के लिए क्योंकि आजकल महंगाई का दौर चल रहा है गरीब आवाम की पहुंच से दूर है फ्रूट आपके सामने मार्केट से कम अज कम सौ से एक सौ बीस रुपए किलो बिक रहा है हमने महंगाई को देखते हैं गरीबों की बचत के लिए हमने पचास रुपए किलो लगाया हुआ है जो चीज़ हमको जितने की आ रही है इतने की सेल आउट कर रहे हैं सही जबरदस्त अच्छा एक चीज आप लोगों का हम इतला कराना चाहेंगे जी कि यहाँ पर जब आप आएंगे तो पचास रुपये के हिसाब से आपको दाना तो मिलेगा मगर जो सौ एक सौ बीस वाले बेच रहे हैं हाँ पचास रुपये किलो मिलेगा और दाना में तीन किलो चढ़े दो किलो चढ़े वो आप अपने हिसाब से देखेंगे छोटा बड़ा अच्छा काट के नहीं दिया जाएगा अच्छा, आप खुद अपनी पसंद करें अपने हाथ से अपने हिसाब से देखें और यहाँ से अपने घर ले जाएं तो अच्छा ये टाइमिंग का बता सकते हैं कि बचत बाज़ार की टाइमिंग क्या है सुबह बारह बजे से लेकर शाम छः बजे तक असर की नमाज़ के बाद तक आप क्लोज करें सही चलें जी शुक्रिया बहुत मेहरबानी ये ब्रांच है भाई नुमाइश चौरंगी पे और इसका इफ्तिदा हाल ही में हुआ है अभी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है इस जोन के और ये जो अभी फिलहाल जो एरिया एक बना हुआ है इसके इंचार्ज यहाँ पे शहरी हो अफतारी हो राशन की तकसीमकारी हो जो भी सिलसिला यहाँ इस एरिए में हो रहा है ये हमारे भाई साहब इस चीज़ को देख रहे हैं तो आए बात करते हैं असल वालेकूम वरम्ला सैलानी का माशाल्लाह हर काम ही निराला होता है सैलानी के जैसा क्योंकि सैलानी किसी को देख के काम नहीं करती सैलानी वाहिद ऐसी तंजीम ऐसी तहरीक ऐसा इदारा है जिससे लोग सीखते हैं और सीख के काम करने की कोशिश करते हैं ये इसकी क्यों तो कोई दो राय है ही नहीं अच्छा अभी जो ये सिलसिला चल रहा है तो ये कौन सा तबका ऐसा है जो यहाँ आके राशन ले सकता है ये ज़क़ात तो नहीं कोई इस तरह की कोई चीज़ जो सदका है वाजिबा तो उस चीज़ों में तो नहीं आता ये इसका बताइएगा हमारे व्यूवर्स को बिसमिल्लर रहीदिल्ला सैलानी वेलफेयर जो है वो गुजरात चौबीस सालों से खिदमत मसरूफ़ है और गरीब हवा में खिदमत में पेश पेश है जैसा आपने फ़रमाया कि कोई भी इवेंट हो यानी वो इवेंट मैं इसलिए कह रहा हूँ यानी ये इवेंट नहीं होता लेकिन ये असल मजबूरी होती है गरीब लोग जो हैं वो पिस रहे होते हैं इसी तरह कोरोना में जिस तरह सैलानी ने काम किया जिस तरह आप देख सकते हैं राशन ड्राइव चल रही थी हमारी और हमारे राशन का काम तो अलहदिल्ला उसका कोई सानी नहीं है और अब जो हमने बचत बाज़ार खोला है इसमें तीस फ़ीसद बचत जो लोगों को मिल रही है इसमें पचास हज़ार से कम आमदनी वाले अफराज जो है वो यहाँ से मुस्तफ़ीज़ हो रहे हैं जिनकी तनख्वाहें है पचास हज़ार से कम है इसका एक पूरा निज़ाम बनाया गया है शिनाख्ती कार्ड उनका लिया जाता है वो हमारे सिस्टम में एंट्री की जाती है ताकि उससे पता चल सके कि वाकई ये जो है मुस्क है क्योंकि वो एक कोड हमारे पास जो मौजूद है उसके हिसाब से वो काम हो रहा है हर आम से लेके खास अफराद हर हर आदमी ले सकता है क्योंकि ना तो ये ज़कवा़त का पैसा है ना सदका है, वाजिबा है ना सदका नाफिला है ये वो पैसा है जो इदारा अपनी तरफ से सब्सिडी दे रहा है इसमें से जो कंपनी में हमें मिला है वो तीस फीसद बचत मिली है तो उसमें हमने तीस फीसद और बचत डाली है तो यानी जो होल सेल प्राइस है उससे भी तीस फीसद कम सब्सिडी इदारा दे रहा है ना इसमें कोई ज़क़़त का पैसा है ये बिल्कुल साफ़ पैसा है इसमें मैं और आप भी ले सकते हैं बस शर्त यह है कि वो पचास हज़ार से कम आमदनी वाला अफराद हो तो उसको जो है ये सहूलत मैसर हो सकती है ग्यारह सौ पचास का दस किलो आटा और तीन सौ निन्यानवे रुपये लीटर का एक ऑयल और डेढ़ सौ के कोई इसकी शरबत की, की, की बोतल और पचास रुपये किलो जो हम तरबूज़ जो हमने फ्रूट मंडी लगाई हुई है तो वो तो आम और ख़ास हर आदमी ले सकता है उसमें तो कोई कैद ही नहीं है कि पचास हज़ार हो या लाख हो क्योंकि महंगाई का जिन बेकाबू है सेलानी की कोशिश है कि लोगों को पचास हजार रुपये जो आज के दौर में ये गरीब ही बंदा समझा जाएगा क्योंकि पचास हजार रुपये पाकिस्तान में रहने वाले बंदे के लिए कुछ भी नहीं है महंगाई बहुत ज्यादा उरूज पर पहुंच चुकी है सैलानी का जो काम है सैलानी जो काम कर रहा है उसकी एक लिमिट बता दी गई है जी पचास हजार रुपये से कम तनख्वाह आमदनी वाला बंदा यहाँ आ सकता है राशन ख़रीद सकता है राशन के रेट आपको बता दिए गए हैं तरीक़ेकार आपको बता दिया गया है और ये कोई जकवात नहीं है कोई सदका वाजिबा नहीं है तो यहाँ पर आए सैयद ज़्यादे हों या कोई आम कुछ भी बंदा हो आप यहाँ पे आए बिना झिझक बिना टेंशन आपको जैसे वीडियो में बता दिया गया है यहाँ कोई तस्वीरें नहीं खींची जाती या किसी की वीडियो नहीं बनाई जाती या किसी की इज़्ज़त पर कोई बात नहीं होती किसी को टीवी में नहीं दिखाया जाएगा आप खामोशी से आएँ पर्दे में यहाँ से ले कर जाएँ और इज़्ज़त से अपने घर पर सुकून से अपने बच्चों को वो खुराक खिलएँ सैलानी जो काम कर रहा है उल्मा कराम की निगरानी में कर रहा है सैलानी जैसा काम आज तक मैंने पूरे पाकिस्तान में किसी भी तंजीम को करते हुए नहीं देखा नाम कमाने वाले बहुत हैं मगर काम करने वाले बहुत कम होते हैं तो आप यहाँ पे आएँ और अपना